दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आप देख रहे हैं मेरा चैनल हंसला पैरट इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि ऑस्ट्रेलियन कॉकटेल लव बर्ड रिंगनेक कश्मीरी राज जौन से भी पैरट्स हैं आपके पास, उनको सर्दियों से किस तरह बचाया जाए। तो दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक दो चीज़ों पर है कि आपके पैरट्स अगर एक कमरे में कॉलोनी बनी हुई है या ही केज में है तो उसे किस तरीके से ढांपा जाए। अगर आपके पैरट्स खुली जगह पर हैं, खुले आसमान के नीचे हैं, तो उन्हें किस तरीके से ढांपा जाए। तो दोस्तों, सबसे पहला हमारा टॉपिक इसी बात पर होगा कि जैसे चार दीवार के अंदर कोई केज है, कॉलोनी है या पैरट्स है, तो उन्हें किस तरीके से ढांपा जाए। तो दोस्तों, अगर आपके पैरट्स एक कमरे में है, आपका अगर छोटा केज है तो उसको आपने कपड़े से, मोटे कपड़े से ढांप देना है और बल्ब वगैरह का इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि वो केज छोटे होते हैं, मोटे कपड़े से भी खुद ब खुद गर्म हो जाते हैं। अगर आपके पास एक कमरे में कॉलोनी बनी हुई है 5 से 6 फुट, 6 से 8 फुट, 8 बाई 4, 4 बाई 6, कोई भी किस्म की कॉलोनी आपने बनाई हुई है, तो उसको आपने एक मोटे कपड़े से ढांपना है और उसके साथ हमने यूज़ करना है एक 100 वाट का बल्ब। 100 वाट का हो, 40 वाट का हो, जो पीले कलर के बल्ब मिलते हैं बाज़ार से, मार्केट से, बिजली वाली दुकान से, तो हमने वो ले लेना है और वो इनके केज में लगाना है। और इनके केज में हमने इस तरीके से लगाना है कि पैरट्स जो हैं उनकी तार को काट भी ना सकें और बल्ब के ऊपर ना बैठने की कोशिश करें। अगर वो बल्ब के ऊपर बैठेंगे तो उनके पाँव, चोंच वगैरह कोई ना कोई चीज़ हीट होने की वजह से जल सकती है। तो इसको हमने कॉलोनी के बिल्कुल दरमियान में लगाना है। दरमियान में लगाने से ये होगा, अगर हम लगाएंगे छत के ऊपर टच करके, तो जो हम रज़ाई या कोई कपड़ा वगैरह कुछ डालेंगे रात को ढांपते वक्त, तो उनको आग लग सकती है। तो दोस्तों, बल्ब लगाने के बाद हमने 3-3 फुट की स्टिकें इनसे दूर लगानी है। 3-3 फुट की स्टिकें उठा लेनी है। 3 फुट की लगें केज में, 5 फुट की लगें, जो भी लगे हमने वो केज में लगा देनी है और बल्ब से तकरीबन आधा फुट दूर रखना है। बल्ब से हमने आधा फुट दूर इसलिए रखना है ताकि पैरट्स उनके करीब बहुत ज़्यादा ना जाएं, उनको गर्माइश मिलती रहे। अगर वो बहुत ज़्यादा जाएं तो उनके साथ अगर ज़्यादा नज़दीक जाएंगे तो उनके पाँव हाथ जलने का बहुत डर होगा। तो इसकी वजह से हमने आधा फुट स्टिक के उनसे दूर रखनी है। तो अगर हमारे इलाके में कहीं पर भी धुंध वगैरह है, बारिशें हो रही हैं, तो हमने रज़ाई वगैरह नहीं उठानी और बल्ब को ऑन रखना है। रज़ाई वगैरह को हमने एक साइड से उठा लेना है ताकि वो रोशनी में अपना खाना पीना बिल्कुल बरकरार रख सके। बल्ब को भी सारी रात के लिए ऑन नहीं रखना। अगर हम सारी रात के लिए ऑन रखेंगे तो ऑस्ट्रेलियन पैरट ज़्यादा से ज़्यादा शोर करते रहते हैं, सोते नहीं हैं। फिर बाकी पैरट्स भी इसी तरह जागते रहते हैं, सोते नहीं हैं। जब उनकी नींद पूरी ना होगी तो वो बीमार भी हो सकते हैं। बल्ब को भी हमने 1 घंटे से तकरीबन 2 घंटे जला लें। 2 घंटे आप रात को जला लें, 2 घंटे सुबह जल्दी उठ के 2 घंटे सुबह को जला दें। 4 घंटे इनके लिए बहुत अहम है। तो ये हो गया हमारा टॉपिक के अंदर जो होंगे 4 दीवारी के अंदर पैरट्स, उनको किस तरीके से सर्दियों में केयर की जाए। और अब हम चलते हैं कि खुले आसमान के नीचे जो पैरट्स होते हैं उनकी किस तरीके से हिफाजत की जाए। तो दोस्तों, जो खुले आसमान के नीचे होते हैं पैरट्स, जिसके इर्द गिर्द कोई 4 दीवारी नहीं होती, तो उनको हमने एक शीट ले लेनी है, शीट के साथ ढांपना है। शीट पहले डाल लेंगे, फिर उसके ऊपर मोटा कपड़ा, रज़ाई वगैरह कुछ भी उसके ऊपर डाल सकते हैं। यह भी इनके लिए बहुत अहम है क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा हवा चलती रहती है सर्दियों में और इनका बीमार होने की ख़दशा भी बहुत ज़्यादा होता है। सर्दियों में ये अक्सर बीमार बहुत ज़्यादा होते हैं।
کیونکہ تھوڑی سی ٹھنڈ لگی، نزلہ ہوا، نزلے سے پھر کھانسی، تو اسی طرح یہ بہت زیادہ بھی بیمار ہو سکتے ہیں۔ تو دوستوں اس طریقے سے ہم نے جو کھلے آسمان کے جو پیرٹس ہوتے ہیں ان کی حفاظت کر سکتے ہیں، اور ان کا بلب بھی اسی طرح سیم لگانا ہے جسی طرح ہم چار دیواری کے اندر پیرٹس کلوری میں لگائیں گے، سیم اسی طرح ان کا اندر بلب لگانا ہے، اور ان کا بلب زیادہ سے زیادہ 6 سے 8 گھنٹے جلنا بالکل لازمی ہے۔ اور اگر دھند وغیرہ ہو تو آپ پھر بلب سارا دن جلتا رہے، ساری رات بھی جلتا رہے، کوشش کریں، اور ساری رات بالکل آپ نہ جلا سکیں تو 3 سے 4 گھنٹے رات کے لیے لازمی ہے، اور دن کے لیے سارا دن چلتے رہیں۔ اور ایک جگہ سے آپ نے پھر شیٹ کو اٹھا لینا ہے تاکہ اندر حبس نہ ہو، رات کے ٹائم کو تو نہیں، دن کے ٹائم کو آپ نے اندر سے اٹھا لینا ہے تاکہ حبس وغیرہ نہ ہو، اور بیماری سے حبس میں مر جاتے ہیں پیرٹ، تاکہ ان میں حبس وغیرہ نہ ہو اور یہ حبس سے مر نہ جائے۔ تو دوستوں آج کا ہمارا ٹاپک اسی چیز پر تھا کہ جون سے پیرٹس ہیں آپ کے پاس، ان کو سردیوں میں کس طریقے سے محفوظ کیا جائے، بچایا جائے۔ دوستوں میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو زیادہ سے زیادہ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے، اور اپنے دوستوں کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔